लिहिलं होतं की उद्धव ठाकरे आदित्य ठाकरे अजित पवार आणि अनेक नेत्यांवर मी खोटे आरोप करायचे आणि त्या खोट्या आरोपाचं मी प्रतिज्ञापत्र करून द्यायचं अपडेट करून द्यायचं तो आणणारा माणूस जो होता माझ्याकडे एनव्हलप घेऊन येणारा देवेंद्र फडणवीसकडनं तो माणूस होता तो होता सुमित कदम मिरजे त्याचे आणि देवेंद्र फडणवीस यांचे अतिशय जवळचे संबंध तुम्ही जर सर्च केले तर अनेक वेळा त्यांचे देवेंद्र फडणवीसचे फोटो आपल्याला दिसतील त्यांचे अतिशय घरगुती संबंध त्याची मिसेस देवेंद्र फडणवीस यांना राखी बांधताना सुद्धा फोटो आहे समीत कदमची मिसेस देवेंद्र फंडिस यांना राखी बांधताना त्याचबरोबर अनेक त्यांचे फोटो आहेत देवेंद्र फडणवीस यांचे समित कदम हे अतिशय जवळचे आणि त्यांनीच त्याला समित कदम हा साधारण कार्यकर्ता नगरसेवक सुद्धा नाही देवेंद्र फडणवीस त्याला बाय सुरक्षा दिली आता इतका जवळचा हा इतका कोणत्या कामाचा माणूस आहे की त्याला या सरकारने बाय सुरक्षा दिली हा झाला मुद्दा एक तुम्ही मिरज सांगली त्या भागात जर चौकशी केली तर कोणी तुम्हाला सांगेल की समीर कदम आणि देवेंद्र फडणवीसचे काय संबंध आहे विषय राहिला दुसरा की ज्या पद्धतीनं हा दबाव माझ्यावर टाकण्यात आला उद्धव ठाकरे यांना खोट्या आरोपामध्ये फसवायचं मी समजू शकतो की राजकीय विरोधक आहे पण त्यांच्या मुलाला आदित्य तीन वर्षापूर्वी अजितदादा विरोधक त्यांचे होते तर अजितदादा त्यावेळेस मी समजू शकतो त्यांच्या मुलं पार्थ म्हणजे कशा पद्धतीनं राजकीय नेत्यांच्या मुलाला सुद्धा आपल्याला खोट्या आरोपामध्ये अटकवता येईल या पद्धतीचा प्रयत्न तीन वर्षापूर्वी देवेंद्र फडणवीसनी केला आणि मी वारंवार सांगत नाही पण मी जर तीन वर्षापूर्वी जर त्यांनी पाठवलेल्या मुद्द्यांवर जर एफिडेट करून दिलं असतं तर आज उद्धवजी ठाकरे अतिशय अडचणीत असते आदित्य ठाकरेला या लोकांनी खोट्या आरोपामध्ये जेलमध्ये टाकलं असतं अशा पद्धतीनं लहान मुलांना सुद्धा अशा पद्धतीच्या घाणल्या राजकारणामध्ये यांनी ओढण्याचा प्रयत्न केला एक तर जेलमध्ये जाव या बीजेपी मे आओ हेच यांचं धोरण होतं आणि आपल्याला माहीत आहे की कशा पद्धतीने माझ्यावर पहिला प्रयोग झाल्यानंतर तो यशस्वी झाला नाही म्हणून दुसरा प्रयोग एकनाथ शिंदेवर केला तो यशस्वी झाला तिसरा प्रयोग अजितदादांवर केला तो यशस्वी झाला आणि माझ्यावर प्रयोग जर केला असता माझ्यावर जो प्रयोग केला तो तीन वर्षापूर्वी यशस्वी झाला असता तर ते तेव्हाच उद्धवजी ठाकरे ठाकरे तो सरकार पड़ लगे आरोप देवेंदर करावे क्लिप्स सादर कर विषय ऐसा है, है हाँ अभी बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी जोरों का झटका धीरे से सब आपके सामने धीरे धीरे आएगा

गृहमंत्री होते त्यांच्या अरे समीत कदम काळा आहे की गोरा आहे मी कधी पाहला नव्हता तो पहिल्यांदा घरी आला व्हिजिटर होऊन आला तेव्हा मी त्याला पहिल्यांदा ते तेव्हा मी ते व्हिडिओ क्लिपिंग दाखविल तेव्हा काय बोलला होता ते दिस समजेल ना सगळं ठीक आहे एवढंच मला सांगायचं धन्यवाद एक मिनिट ते फोटो एक मिनिट एक मिनिट

हां हिंदी मैं विस्तार से बता दे आप आ, आ, आगे से पूछेंगे तो बताऊंगा सर सुमित कदम को लेकर के आपने जो तो आरोप लगाए तो हैं हिंदी में विस्तार से बताएं क्या था पूरा मामला और कब वो आपको मिलया गया और क्या उन्होंने आपको ऑफर किया था तीन साल पहले जब उद्धव जी ठाकरे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री थे तीन साल पहले ये अजित पवार महाराष्ट्र के उपमुख्यमंत्री थे और 3 साल पहले जब मैं महाराष्ट्र का गृह मंत्री था उस टाइम देवेंद्र फंडीस ने परमवीर सिंह को पकड़ के मेरे ऊपर जो झूठे आरोप लगाए थे उसके बाद सीबीआई ईडी लग गई उस वक्त तीन साल पहले जो आदमी को देवेंद्र फंडीस ने मेरे तरफ उद्धव ठाकरे आदित्य ठाकरे और बाकी लोगों के खिलाफ में झूठे आरोप करने के लिए एफिडेविट करने के लिए मेरे ऊपर दबाव डाला था और मुझे कहा था कि आप एफिडेविट करके दीजिए उद्धव ठाकरे के खिलाफ में आप एफिडेविट कर दीजिए आदित्य ठाकरे के खिलाफ में इस प्रकार के मेरे ऊपर उन्होंने दबाव डाला था मैंने साफ इनकार कर दिया मैंने उनको बताया कि मैं झूठे आरोप ना आदित्य ठाकरे के ऊपर लगाऊंगा ना उद्धव जी ठाकरे के ऊपर लगाऊंगा या अन्य नेताओं के ऊपर लगाऊंगा ऐसे झूठे आरोप लगा के मैं उनको तकलीफ में नहीं लाना चाहता और मैंने तीन साल पहले एफिडेट करने से इंकार कर दिया और जो एफडेट लेके मेरे पास जो पांच छह बार जो पहले शुरू में आया था उसका नाम था समित कदम समित कदम ये नीरज के हैं और देवेंद्र फंडीस इनके बहुत ही नजदीकी है देवेंद्र फंडीस ने इनको एवाई प्रोटेक्शन दिया है बहुत ही साधारण कार्यकर्ता है ना नगर सेवक है ना कभी महापौर रहे या उपमहापौर रहे एक साधारण कार्यकर्ता उसको देवेंद्र फडणवीस के साथ में किया होने के कारण उनको एवाई सुरक्षा दी गई कदम कह रहे हैं मुझे आपने मतलब उनको आपने बुलाया और आपके बुलाए बगैर वो गृह मंत्री से मिलना है तो उनकी बहुत जरूरी होती है गृह मंत्री मैं जब था मेरे घर में रोज मुझे दो सौ लोग मिलने आते थे मंत्रालय में रोज दिन भर में दो तीन सौ वहां भी लोग मिलने आते थे मैं आम लोगों से हमेशा मिलता था वो वहां पे जब आया था तो उसने जब मुझे बताया कि मैं देवेंद्र फडवीस ने मुझे कुछ नाम से भेजा है तो मैंने उसको बैठा के पूछा अलग से कि क्या काम है सब उससे मुझे सब पता है उसका ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि देवेंद्र फंडी चाहते थे कि मैं तीन साल पहले उद्धव जी, जी ठाकरे के ऊपर झूठा आरोप करूं कि उद्धव जी ठाकरे इन्होंने मुझे एज ए गृह मंत्री उनके घर में बुलाया और कहा कि अनिल देशमुख मुझे महानगर पालिका के चुनाव के लिए पैसों की जरूरत है मुझे 300 करोड़ रुपए आप जमा करके दो ऐसा झूठा आरोप मैंने उद्धव जी के ऊपर लगाना उसी प्रकार झूठा आरोप आदित्य ठाकरे आदित्य ठाकरे के ऊपर झूठा आरोप लगा कि उनको तकलीफ मिलाना दिशिया सियालियन के बारे में वो बोलना मतलब मैं बोला हूं लेकिन बार, बार बार बोलना अच्छा नहीं कि दिशा सियालियन के साथ में उन्होंने जब किया उसके बाद में झूठा आरोप मैंने आदित्य ठाकरे के ऊपर लगाना इस प्रकार से झूठे आरोप लगाने का एफिडेविट मुझे समित कदम ने देवेन्द्र फडणवीस की तरफ से लाके दिया था देवेंद्र पंडित ने, ने मेरे साथ उनके फोन से पांच छह बार बात किया और आखिर में जब मेरी बात हुई तब उन्होंने बताया कि अनिल बाबू इसका आप एफिडेविट करके दो लेकिन मैं पढ़ने के बाद उनको समीत कदम बोला फिर से उनको फोन लगाओ देवेंद्र फडनी फिर से फोन लगा तब मैंने देवेंद्र फडनी को बोला था कि अनिल देशमुख ऐसा झूठा आरोप किसके ऊपर करेगा नहीं और इस इस प्रकार की जो बहुत ही ऊंची राजनीति आप जो कर रहे हैं नीचे दर्जे की जो राजनीति कर, कर रहे हैं ऐसी राजनीति महाराष्ट्र ने कभी देखी नहीं और, और मुझे ताजुब और, और मुझे और मुझे ताजुब है कि मुझे ताजुब ये बात है कि ठीक है बड़े उद्धव ठाकरे है अजीत पवार है पवार साहब है ऐसे बड़े नेता ठीक है राजनीति में ठीक है पर उनके बेटे को तकलीफ देना आदित्य ठाकरे बच्चे है छोटा है लड़का है उद्धव जी का उनको तकलीफ देके उनको किस प्रकार से जेल में भेज सकते हैं उसकी तैयारी करना अजीत पवार खैर आज उनके साथ में है लेकिन तीन साल विपक्ष के नेता थे हमारे साथ थे तीन साल पहले उनका बेटा पार्थ तो पार्थ को इस प्रकार का उसके ऊपर आरोप लगा के उसमें तकलीफ दिलाना मतलब कहने का मतलब कि बच्चों को भी इन्होंने छोड़ा नहीं बच्चों को भी छोड़ा नहीं इसे घिनौनी राजनीति से उनको भी टारगेट करने की कोशिश किया और कैसा है इस प्रकार की राजनीति कभी किसने देखी नहीं एक तो ऐसा है कि जेल में जाओ या बीजेपी में आओ ये भारतीय जनता पार्टी